सुबह सुबह ना टाइम है, बिल्कुल जेड़ी रूटीन है बिल्कुल डेरे ने कोल ही। बकरी फार्मिंग वास्ते इन्वेस्टमेंट कितनी होनी चाहिए ये भी इस वीडियो तुसी बसा कितने पैसे होने चाहिए। बकरी फार्मिंग करने वास्ते असां कोल जगह कितनी होनी चाहिए। अगर असां कोल अपना जंगल नहीं तो बकरी फार्मिंग असां केड़े तरीके नाल करी सकने हैं। क्या असां मुलाजम रखी क्या बकरी फार्मिंग करी सकने हैं। ज़्यादातर बंदियां ने सवाल न, जितने भी सवाल हैं सारे ने जवाब इस एक वीडियो ही देसा। सुबह सुबह ना टाइम है, बिल्कुल जेड़ी रूटीन है बकरियां चराने नहीं वो अज तुसां की दसा इस वीडियो विच बिल्कुल तकी सकने हो। ये सुबह सुबह ना जड़ा टाइम है ते बकरियां जड़ियां ये खोली ओड़ियां न। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन तुसां तकने यूट्यूब चैनल चौधरी हसन के। अज्जा नी वीडियो विच तुसां की दसा बकरियां चराने नी रूटीन। ठीक है, हुण तकने कि बकरियां कितने एरिए विच जानियां। इस टाइम तो बिल्कुल ही डेरे ने कोल है ना। ठीक है, बकरियां सूरत हाल जड़ी तकी सकने तुसां। इस साइड पर कुछ अग्गै गईयां, कुछ इधर अग्गै जानियां लगी हुई। ये हुण तक वो ऐठ दंदा कितनी है, बड़ी बुलंदी है तो बकरी दंदे पर चढ़ी हुई है। ये बूटी खाना इसकी महंगी भी पई सकनी है तो लिहाजा इसकी जड़ा ना पीछे करने की कोशिश करनी है। बाकी मैं इसकी आवाज़ तो दी है भी पीछे मुड़िया। हूँ अल्लाह खैर करने थे गया मैं जां किस तरह मुड़ी आई है अल्लाह करंत है। हूँ बकरियां न जड़ियां ये मैड़ा दिल सी उस बुने एरिए च माड़ा मांड बनना सी भी जासन, लेकिन इत्थों बुंटलियां हूँ इस साइड पर जासन, इत्थों इस दियां वो पार जासन उस जगह पर चरनियां उस साइड पर जासन। बाकी चलो सुबह ने टाइम सारे की वेलकम हो गया। खिखरा वगैरह इस साइड है, बिल्कुल डेरे ने कोल ही तो बकरियां चरनियां लगी हुई। इस साइड पर बकरियां। अच्छा मैं तुसें की ये बां कि तको इस टाइम जड़ा ये महीना चली रहा ना फरवरी, इसने विच जड़े पत्तर होने ना ये बिल्कुल निके निके पत्तर होने ने तके ने पत्तर मोलने लगे हुए। इस साइड पर ग्रेंडा भी मोलना, इस साइड पर पलाई है, ये भी नवा पत्तर है, इसना नवा मोल है निका निका। तो इस टाइम बकरियां मोल खानियां लगी हुई, जड़ा मोले आ ना कच्चा मोले। तो बाकी जी चलने कि जी इस साइड पर बकरियां बिल्कुल जानियां लगी हुई। ठीक है, सूरत हाल है जड़ी इस साइड पर नीचे है। काफ़ी दफ़ा मैं वीडियो बनाई रहा, पार्ट्स विच वीडियो बनाई रहा बकरी फार्मिंग ने मुतलका। कई बंदे बार बार माड़े को चीज़ पुछने नसन पाई असां कोल इतने पैसे ने इन्वेस्टमेंट शुरू करी सकने हो। मैं घट्टो घट्ट भी तुसें 30,000 रुपया मैं दसिया कि 30,000 परों भी तुस कम शुरू करी सकने हो। 30,000 परों, लेकिन उसने वास्ते एक चीज़ भी है, उसने वास्ते तुसां कोल बहुत सारा जड़ा ना तुसां कोल अक्ल होना चाहिए, तजर्बा होना चाहिए। अगर तुस उसकी दस्ती बकरी की सेल भी करो क्यों उसने जो तुसें मुनाफा होवे तुसां की पैसे लभन उसने विच, मतलब 30 नहीं तुसां कहंदी 35 नहीं 40 नहीं वो बिकै, फिर तुसें फ़ायदा। दूसरे नंबर पर तुसां अपने अखराजात आपे चलो उस बकरी ने कारोबार ती लावे जे तुसां थोड़ी इन्वेस्टमेंट तो शुरू करना चाहने हो। ये चीज़ भी तुसां अपने जहन विच रखनी है जितने बंदे वीडियो तकने ले आए हो। दूए नंबर पर सब दी मेन चीज़ छनी है 5 लाख बंदे आने, 4 लाख 6 लाख 10 लाख अपरू कारोबार, इतने अपरू तो VIP कारोबार तुम शुरू करी सकने हो। तो उसने दी बाद जगह 5 मरले 10 मरले में 22 तुम भी तुम शुरू करी सकने हो। कुछ बंदे आने सन सन जो ले एरिया हूँ जिस तरह बकरियां चरनियां ना लगी हुई, इधर पार बकरियां जानियां न, उन्हें जुलियां बकरियां चरने वास्ते इस तरह आने सन असां कोल कूनी असां चारे पर गुजारा करसा वही नहीं पोश हो बासा नीले पट्ठे ये वो उन्ना पर गुजारा करसा, उन्ना पर ही पैसे लगने। अगर एक बारी तुसा कम चली पिया तुसा समझी गयो ना, फिर समझो कि तुसा वास्ते टेंशन नहीं होने लगी, फिर तुसा टेंशन फ्री हो जासो।
बाकी जी अल्लाह पाक तुसां सारें जिंदगी दैन। तकी कणो कि आगाज़ हो गया जनाब एक नवी सुबह ना, बहुत जल्दी इंशाल्लाह वीडियो अपलोड करसा। तो बाकी जी सुबह सुबह ने टाइम नहीं रूटीन है। तो हुण मैं आखिया कि तुसां की ना डेली नी निस्बत जेड़े कम काज होने नो सारे कवर करी ते दस्या करां, व्लॉग बनाई ते। बाकी हुण वीडियो शुरू हो गई है। उल्ले बकरियां वो पिछे सन जिल्लै वीडियो शुरू की थी, लेकिन हुण बकरियां इस पासा बल्लें बल्लें जा सन वो बुन। मैं या शराब अपने टली के जा सन जाओ पार नहीं जिथे पिछली वीडियो विच मैं गया सा, तुसां की शायद याद होवे जिन्ना जिन्ना बनिया मुकम्मल वीडियो वॉच की है। उस साइड पर मैं जा सा, फिर जाई के जनाब नहीं तकसा कियां कि कुत्ता जड़ा वो एह्दे माड़े नाल घोनी अछना, वो एह्दे उत्थे डेरे पर कई बारी होना, कई बारी परली साइड पर जाना। पराला वैसे कराना है तो गिदड़ा वास्ते तो मैं कल्ले ही बवां कियां कि मैं हुणे ही नाल हाँ। बाकी अल्लाह खैर करन जी। इस पासे बुनवी वो तकने लगे, ये बकरियां इस पासे लगियां, ये सही पासा नहीं गियां, लेकिन फिर भी है कि अजे कुछ बकरियां भी पिछे ने तकने लगे वे पिछे ने, तो कुछ जड़ियां इस साइड पर नीचे आई हुई, कुछ जड़ियां इस साइड पर आई हुई। लेकिन जिसलै इस साइड नीचे जसन ना परली साइड पर राह फिरी के छना, फिर उस साइड पर फिरी के बकरियां नाल जसन। बाकी मजीद ये सूरत हाल है जनाब अजय नहीं। बाकी मजीद ये है कि बने तो परो जनाब नीचे बकरियां चरनियां लगी हुई, ठीक है। सुबह सुबह ना टाइम है। बकरवालन जेड़े साने एरिए विच उन्होंने बकरियां इस टाइम तुसां की नज़र आई रही सन के डेरे ने अंदर ही। तो एक चीज़ है तो मैं बड़ा हैरान था परेशान होना कि बकरियां खोलने भी तकरीबन 8 साढ़े 8 9 साढ़े 9 बजे, लेकिन शामी भी जल्दी कणियां छने ना सांती। तो यकीन करो कि असां बकरियां जड़ियां ना कच्चे बच्चे घोनी सट्टे। ज़्यादातर क्या चक्कर होना वा लोगों नाल के बकरियां जड़ियां कच्चे बच्चे सट्टी होनियां, फिर बहुत नुकसान होना। यकीन करो कि एक बंदा अपने डेरे ने खर्चे, मज़ारी गल है मोटरसाइकिल सी उसने कोल, उसने खर्चे और कितने दवाइयाँ ये वो, तो अगर उसने बकरी ना जड़ा फल है जड़े बच्चे न वो ही नुकसान हो जाए तो फिर उसकी क्या फ़ायदा उसकी। फिर यकीन करो कि फिर तो ज़ारी गल है उसना कम नहीं चलन लगा। तो हमारे यह कि मेहनत तो करनी पैनी है। सुबह सुबह ना टाइम में यकीन करो नेरे लै मैं डेरे पर मौजूद सा, तो बिल्कुल जड़ा ना सुबह सुबह ने टाइम बकरियां खोली ओड़ियां हूँ जेड़े डेरे पर बच्चे न, तो बिल्कुल उसने वास्ते पत्तर न जेड़े डेरे पर वो मौजूदा न, इसलै भी मौजूदा न। अच्छे पत्तर उत्थे कप्पे विट गए वे हूँ डेरे पर मौजूदा बंदे बसन, तो बिल्कुल जड़ा बच्चे शच्चे अग्गै इंजॉय करसन। तो अगर तुसां बकरी ना कारोबार करना ही चाहने हो, तुसां की शौक भी है, तुसां पैसा भी इसने चो कमाना चाहने हो, तो यार फिर तुसां की मेहनत करनी पैसी हद तू ज़्यादा है। कई बंदे ये चीज़ भी आने ये चीज़ तकने वास्ते लभड़ियां कि असां बिजनेसमैन हाँ, असां कोल पैसा अगे ही बहु है, असां बकरी ना फार्मिंग करी ते इसने चो भी पैसे कमाना चाहने। बिच बंदे होने उन्होंने 4 5 कारोबार होने, उन्होंने एक होर कारोबार बकरियां ना असां बना ले। यार अगर तुसां खुद बकरी ना कम ना कर सो तो दूआ बंदा इसना कम कदें नहीं कर। तुसां ना मुलाजम आपे भी तुसां की नाल बकरी की समझना पैसी, बकरी ना लाड प्यार करना पैसी, बकरी नी सूरत हाल तुसां की आपे की पता होनी चाहिए है। बाकी है कि इस टाइम हो ही गया तकरीबन कोई 7 होए ना या 7 होने वाले हो सन, तो बकरियां खोलने तकरीबन आधा घंटा हो ही गया। मजीद बने तो पर चलने जनाब निचली साइड पर उत्थे जुली के जी सूरत हाल है तुम बाने आ। ये जी सामने तुसां की नीचा जगह नज़र आ रही है, इस टाइम बकरियां इत्थे बिल्कुल ये चारा करनियां लगी हुई, और वो जी परली साइड है उतों मसा आईया ने साइड पर। बाकी जी बने तो पर सुबह सुबह ने टाइम बकरियां खोली के तुसें मैं दसिया, और चंद गल्लां बातां जड़ियां मैं ज़रूरी समझियां तुसां की मैं बयान कि बकरी विच मेहनत हद तू ज़्यादा है, ठीक है। शाम ने टाइम अगर तुसां बकरियां रजी हुई ने, तुसां ना कोई भी माल डंगर है रजे आ, बेज़बान जानवर की हमेशा तुसां रजाना। और अक्सर मैं बंदे तके ना अपना उन्होंने पेट भरिया होना, तो कई बारी माला की नहीं कहना अपना तकने सुनने खास। जिथे कुदै शादी हो सी, जिथे कुदै ख़त्म हो सी, जिथे कुदै लंगर हो सी, वो पहले उत्थे पुजसन जेड़ा उन्होंने माल है उसने भावें जी मर्जी हालात हो जाए।
बाकी ये चीज़ जी बिल्कुल ये चीज़ ना करया करो। जितने बंदे वीडियो तकनी हो माला डंगर वाली कोशिश करया करो कि पहले तुम माल डंगर है जड़ा ये रजे, अगर रजे या नहीं दिहाड़ी ना टाइम है तो इसने वास्ते बंदा होना चाहिए जड़ा इसने खास ख्याल रखे। फिर तुसा कुदा इवेंट पर जाओ या कोई दा भी जाने हो, खत्म है शादी ब्याह, ठीक है, जो भी जाने हो तुसा इंतज़ाम करना तुसा ज़रूर। बाकी इस टाइम है नीचे न बकरियां जासन उत्थे पार सूरताल है जी तो मैं पता लगी गई है कि केड़ी साइड पर जासन, इधर भी जे सन परली साइड जासन। तो मजीद बकरी फार्मिंग ने बारे विच टिप्स दित्तियां तुसां किस वीडियो विच कि किस तरह तुसां बकरी फार्मिंग करी सकने हो। इन्वेस्टमेंट कितनी होनी चाहिए है, घट्टो घट्ट 30,000 रुपया। यार क्या चीज़ है 30,000 रुपये तुम बकरी ना कारोबार शुरू करो, एक बकरी किनी अग्गे उसकी सेल करो, व्यापार करो, मजीद अग्गे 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 इत्थों तुसां शुरू कर सो, इत्थै पर लगे जसो। मतलब कि डायरैक्ट हूँ तक सीढ़ियाँ जिसलै तुसां चढ़नी हो, एक सीढ़ी पर तुसां एंड पर जानी हो। अगर तुसां डायरैक्ट अपनी सीढ़ी पर जाने की कोशिश करो नो जाई सकने। ये चीज़ बकरी फार्मिंग विच है। दीगर जड़े मंझियां हो गई, डंगर हो गए, इन्हां विच भी ये चीज़ है कि शुरू में तुसां अपर अपनी पौड़ी पर जान लगे, स्टार्टिंग में तुसां की प्रॉब्लम तकने वास्ते लभसन, सो तुसां की परेशानी तकनी पैसी, कोई माल डंगर तुसां नुकसान हो जाना, मरी जाना, बीमार हो जाना, तुसां की बर्दाश्त करना पैसी, हौसला अपने अंदर पैदा करना पैसी, फिर ही तुसां अर्निंग कर सो। बाकी अल्लाह पाक तुसां सारे सदा सलामत रखन। दुआवां विच याद रखिए। अज्जा दी वीडियो विच कुछ गल्लां बातां बकरी फार्मिंग ने बारे तुसीं बइयां न। अगर वीडियो चंगी लगी वीडियो की लाइक करे, चैनल की सब्सक्राइब करे। इंशाअल्लाह ताला एक नवी वीडियो ना आगाज़ कर लगी हाँ, ठीक है। तो इंशाअल्लाह तुसां की मुकम्मल बकरियां जड़ी रोटीन है वह भी इस वीडियो में तकने वास्ते लभसी, ठीक है। और इस चैनल पर सॉरी तकने वास्ते तुसीं लभसी। तो बिल्कुल पिछा वीडियो लगी हुई ने इस यूट्यूब चैनल पर जेके तक सकते हो पार्ट्स विचों वीडियो लगी हुई ने बकरी फार्मिंग ने मुतलका उसने काफ़ी ज़्यादा असा गल्लां बातां पाई हुई। बाकी बने तो दुआएं रखे याद। अल्लाह सुनने वाला वीडियो की लाइक करने जाए, वीडियो को शेयर करना पर मांगे ज़रूर करिए।